गाइस आज ना मैं मस्त चिल कर रहा था कि तभी मेरे पास एक बंदा आता है। जिस दिन में पैसा डबल। गाइस ये बंदा ना कह रहा है आज ना लॉस सैंटोस में एक सुपरस्टार आने वाला है जिसके पास एक बहुत ही महंगी कार है और भाई ये कह रहा है तुम उसे बेचकर 25 दिन में अमीर हो जाओगे। ये सुनने के बाद मैं जल्दी से उसकी बताई गई लोकेशन पर आ जाता हूँ और भाई वो सुपरस्टार ना एक बंगले में आकर रुकता है। तो भाई मैं जल्दी से उसके जाने का वेट करने लग जाता हूँ। जैसे ही वो जाता है मैं चुपचाप से उसके बंगले में घुस जाता हूँ और भाई यहाँ ना किसी का भी ध्यान नहीं होता है। तो भाई मैं इसकी सुपर कार लेकर यहाँ से भाग जाता हूँ।